एक छान पैकी अमोल पालकर एक चित्रपट के होता थोड़ा सा रुमानी हो जाए खोटा पाउसो तो एक मानूस दुष्का पड़ेगा रुपये दया मुलगी खोटा है पाखंडी है बाप मन तो बहुया तरी तो मुलगा जो है जिस भाऊ तो मन तो सच्ची मुच्छी बारिश तो तो हा मेरे दोस्त वही बारिश वही बारिश जो आसमान से आती है बूंदों में गाती है पहाड़ों से फिसलती है नदियों में चलती है नहरों में मचलती है कुएं पोखर से मिलती है खपरेलों पर गिरती है गलियों में फिरती है मोड़ पर संभलती है फिर आगे निकलती है वही बारिश ये बारिश अक्सर गीली होती है इसे पानी भी कहते हैं उर्दू में आब मराठी में पानी तमिल में तन्नी कन्नड़ में नीर और बांग्ला में इसे जॉल कहते हैं संस्कृत में जिसे वारी नीर जीवन पय अमृत उद अम्बू भी कहते हैं ग्रीक में इसे अखवा प्योर अंग्रेजी में वाटर फ्रेंच में और एच टू ओ कहते हैं यह पानी जब आंख से ढलता है तो आंसू कहलाता है लेकिन चेहरे पे चढ़ जाए तो रुबाब बन जाता है कभी कभी यह पानी सरकारी फाइलों में अपने कुएं समेत चोरी भी हो जाता है पानी तो पानी है पानी जिंदगानी है इसलिए जब रूह की नदी सूखी हो मन का हिरन प्यासा हो दिमाग में लगी हो आग और प्यार की गागर खाली हो तब मैं हमेशा ये बारिश नाम का गीला पानी लेने की राय देता हूं मेरी मानी है तो ये बारिश खरीदिए सस्ती सुंदर टिकाऊ बारिश सिर्फ पांच हजार रुपए में इससे कम में कोई दे तो चोर की हो मेरी आपकी जूती सिर पर मेरी मेरी बारिश खरीदिए इतक सुंदर लिखेल है, या है। मी सांगत अस्ताना तो कि जिसमें एक लय है आरोह अवरोह उसके तय है तो उसकी वजह से याद नहीं करना पड़ता क्या बोल रहा हूं मैं वो जाके बचपन पैकी कविता है वाटते मंद वावे घेल ओढ़ मन तिक स्वैर झुकावे कधी बाजारी तर कधी नदी या काी वेलू तो कधी पड़क्या बाड़ा पाठी आठवावे नहीं लगते आत मधे रक्ता मध्य अशा इतक आत खोल रुतलेक् प्रीत हो मनमीत हो आंखों में तुम यादों में तुम नींदों में तुम ख्वाबों में तुम तुम हो मेरी हर बात में तुम हो मेरे दिन रात में तुम सुबह में तुम शाम में तुम सोच में तुम काम में मेरे लिए पाना भी तुम मेरे लिए खोना भी तुम मेरे लिए हंसना भी तुम मेरे लिए रोना भी तुम और जागना सोना भी तुम जाऊं कहीं देखू कहीं तुम हो वहां तुम हो वहीं, कैसे बताओ मैं तुम्हें, तुम तो मैं, कुछ भी नहीं कैसे बताओ मैं तुम्हें मेरे लिए तुम कौन छान <laughs> पैकी माधुरी दीक्षित सा बोलो तो इतक हाथ मधे जाऊ है ते विसरलंच जात नाहीये काही गोष्टी नुसत्या आता स्वप्न म्हणूनच राहिलेले आहेत पुन्हा एकदा तुम्हाला सगळ्यांना जे इथे म्हणालो हा सगळा झाला याचा भाग जे म्हणालोय ज्याच्या मागची भावना आहे सुरू करण्यामागची इथून विचार करा इथून सुरुवात आणि मग तो हो चढत जाऊ दे आणि मग इथे येऊ दे आणि मी इथे क्लिक करा आणि तो राहू दे तुमचं देणं आहे समाजाचं काहीतरी देणं आहे आपलं सतत काहीतरी देणं आहे आपल्याला देवाना दोन हात दिलेले आहेत त्याचं कारण आपल्याला दोन हात पुरेसे आहेत दोन हातामध्ये जेवढं मावेल तेवढं आपल्याला पुरेसं आहे तेवढं भरल्यानंतर ते मातीत पडण्याच्या अगोदर लोकांना देऊन टाका तुम्ही कारण ते नाहीतरी जाणारच आहे